हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। और आज आप देख रहे हैं फोर्जा होराइजन का एक और ब्रांड न्यू एपिसोड। और भाई आज के एपिसोड में भाई हम फिर से एक और ब्रांड न्यू कार को रिस्टोर करने जा रहे हैं। और भाई ये कोई छोटी मोटी कार नहीं है भाई, ये एक सुपर कार है। तो भाई एक्चुअली क्या था कि भाई मेरा एक फ्रेंड है, तो उस मेरे फ्रेंड ने मेरे को एक लोकेशन दी थी कि भाई वहाँ उसने एक कार देखी जो कि पूरी तरीके से भाई ख़राब हुई पड़ी है। तो भाई हम वो ढूंढते ढूंढते भाई उस लोकेशन पे पहुँचे हैं। और भाई वो लोकेशन इस घने जंगल के बीच में है। तो भाई मैं आपको दिखाता हूँ कि वो इस तरफ लेफ्ट हैंड पे हमारे वो कार है। तो मैं आपको वो लोकेशन दिखाता हूँ भाई, वो सामने से आप देख पा रहे होंगे वो लोकेशन है, वो कार है वहाँ पे सामने। और भाई जो कार है ना वो भाई यहाँ पे है लैम्बोर्गिनी अवेंटाडोर एसवी। भाई ये कार भाई, ये जिस भी बंदे ने यहाँ पे छोड़ी है भाई वो बहुत अमीर लगता है मेरे को। क्योंकि भाई आप देख सकते हो भाई गाड़ी पूरी तरीके से डैमेज हुई पड़ी है। और भाई गाड़ी में ना जंग लगा पड़ा है भाई हर एक पार्ट पे। भाई टायर्स वगैरह सब खराब हुए पड़े हैं। और विंडशील्ड भाई, मिरर्स और सब चीज़ें टूटी पड़ी है। और भाई लाइट्स भी बिल्कुल टूटी पड़ी है भाई, दोनों मिरर टूटे पड़े हैं भाई। साइड से भी भाई प्रोफाइल इसकी कुछ अच्छी दिख नहीं रही है मेरे को। और वो भाई बैक से स्पॉइलर भी टूटा पड़ा है भाई इसका। और भाई आप देख सकते हो इंजन तक जंग जा चुका है भाई इस गाड़ी में। अभी भाई हम इस गाड़ी को लेके चलेंगे और भाई इस गाड़ी को हम करने वाले फुल्ली रिस्टोर। भाई हमने लास्ट एपिसोड में भाई एक BMW M5 कंपटीशन को रिस्टोर किया था, सेम उसी तरीके से भाई हम इस गाड़ी को भी रिस्टोर करने वाले हैं। इस गाड़ी में हम लगाने वाले भाई फुल एग्जॉस्ट, उसके बाद भाई ड्रिफ्ट किट, उसके बाद भाई हम इसमें एंटी लैग एग्जॉस्ट लगाने वाले हैं। और भाई पूरा इंजन ट्यून करके भाई इस गाड़ी को हम एक अल्टीमेट सुपर एक्सक्लूसिव बीस्ट बनाने वाले हैं भाई। तो वीडियो में बने रहो और देखते हैं भाई हम कैसे इस गाड़ी को अपग्रेड करते हैं। और भाई नई पेंट जॉब के लिए भाई अब ये गाड़ी जाने वाली है। सबसे पहले हम देखते हैं भाई इसके इंजन को स्टार्ट करके कि भाई वो चालू हो रहा है या नहीं हो रहा है। क्योंकि अगर इंजन चालू नहीं होगा तो भाई हमें ज़्यादा पैसे इस पर खर्च करने पड़ेंगे। तो इस वजह से सबसे पहले हम इसका इंजन देखते हैं कि भाई वो चल रहा है नहीं चल रहा है। तो ऑल राइट भाई, इंजन गाड़ी का प्रॉपर वर्किंग है, मैं दिखा देता हूँ आपको। आवाज़ आ रही होगी भाई आप लोगों को भी। तो इंजन गाड़ी का प्रॉपर वर्किंग है, हमने जुगाड़ लगा के भाई इस गाड़ी को पावर ऑन किया है। और भाई लाइट्स वगैरह भी काम कर रही है भाई, ये देखो आवाज़ भी अच्छी खासी ठीक आ रही है भाई। इसमें पेट्रोल कम था तो थोड़ा सा हमें पेट्रोल डालना पड़ा इसमें। और भाई पीछे से भाई इंजन में पानी तो चला गया है भाई, क्योंकि भाई उस मेरे फ्रेंड ने बताया था कि भाई जिसकी ये गाड़ी थी भाई उस टाइम पे उसने एंटी लैग इसमें लगवाया था, तो भाई ये बैकफायर कर रही थी। लेकिन अभी भाई ये बिल्कुल भी बैकफायर नहीं कर रही है। तो भाई मेरे को लगता है कि भाई इसके एग्जॉस्ट में पानी चला गया, जिसकी वजह से भाई इसका एग्जॉस्ट भी अच्छे से काम नहीं कर रहा है। चलो कोई दिक्कत नहीं है, अभी इसकी पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी भाई हमारे हाथों में है और हम इसको भाई करने वाले फुल्ली अपग्रेड। तो चलते हैं भाई। मैंने फर्स्ट गियर डाल दिया है भाई गाड़ी में। और भाई गाड़ी आगे भाई गाड़ी आगे नहीं चल रही थी, मैं पता नहीं क्या हो गया था। फर्स्ट गियर डालते ही भाई रिवर्स में आ गई थी भाई गाड़ी। अभी भी भाई ढंग से चल नहीं रही है। इसको धीरे से हम भाई लेके चलते हैं रोड पे, यू टर्न लेते हैं प्यार से। अरे भाई भाई आराम से आराम से आराम से, नहीं तो पानी में चलेगी तो भाई हमारा बेवजह और मेहनत लगेगी हमारी। इसको प्यार से लेके चलते हैं, धीरे धीरे भाई धीरे धीरे। भाई जिस भी बंदे ने यहाँ पे इस जंगल में इस गाड़ी को छोड़ा है भाई, वो बंदा कितना अमीर होगा यार। उसने एक अवेंटाडोर एसवी को भाई जंगल में छोड़ दिया भाई ऐसे सड़ने के लिए। और भाई थैंक गॉड टू भाई मेरे उस दोस्त को जिसने मेरे को इस गाड़ी की लोकेशन बताई। भाई गाड़ी लोड ले रही है भाई पूरा। धीरे से एक बार इसको रोड पे निकालते हैं।
भाई धीरे धीरे, भाई धीरे धीरे गाड़ी है ना स्पीड पकड़ रही है। अब इसको हम लेके चलते हैं एक बार रोड पे, और उसके बाद भाई हम इसको वर्कशॉप पे लेके जाएंगे। वर्कशॉप पे भाई इसको हम ठीक करवाएंगे एक बार। देखो भाई गाड़ी की क्या हालत कर दी थी भाई, यहाँ पड़े पड़े कितनी ख़राब हो गई थी गाड़ी, पूरा जंग वंग लग गया था भाई गाड़ी पे। आपको भाई इस गाड़ी का मैं एक बार इंटीरियर चेक करवाता हूँ भाई। इंटीरियर भाई बिल्कुल ठीक है भाई इस गाड़ी का। ये देखो भाई इंटीरियर चेक करो भाई एक बार इस गाड़ी का भाई। प्रॉपर लैम्बोर्गिनी की भाई बैजिंग है भाई स्टीयरिंग पे अभी तक। और भाई गाड़ी के अंदर अभी पानी आया नहीं है, वो सिर्फ इंजन तक है पानी, और बाहर डैमेज है भाई इस गाड़ी में। बाकी अंदर से गाड़ी प्रॉपर एक नंबर है भाई, और प्रॉपर सब चीज़ें काम भी कर रही है। लेकिन भाई इसका विंडशील्ड भाई बिल्कुल टूटी हुई है, फिर भी पानी अंदर नहीं आया भाई। बहुत सॉलिड क्वालिटी बनाई है भाई गाड़ी की लैम्बोर्गिनी ने। कोई नहीं, लेके चलते हैं इसको एक बार हम वर्कशॉप पे, उसके बाद फिर हम चेक करेंगे। लेकिन वर्कशॉप पे जाने से पहले भाई हम चेक करने वाले भाई इसका थोड़ा सा स्पीड और भाई इसकी परफॉर्मेंस। तो उसके लिए भाई हम सबसे पहले एक हाईवे पे चलते हैं, उसके बाद हम इसको भगा के देखते हैं कि भाई ये अभी कितना स्पीड पे जा पाती है, और ट्यूनिंग करने के बाद भाई ये कितनी स्पीड पे जा पाएगी। तो भाई इसको लेके चलते हैं एक बार हाईवे पे। अभी इसको लेके चलते हैं हम एक बार हाईवे पे, फिर आपको दिखाता हूँ भाई मैं इसकी फुल स्पीड क्या रहेगी स्टॉक इंजन के साथ। भाई गाड़ी दम तो लगा रही है भाई, रेस प्रॉपर चल रही है भाई इसकी। गियर शिफ्ट करते टाइम थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रही है भाई, अपने आप ही गाड़ी के जो गियर्स है वो लो गियर पे आ जा रहे हैं भाई ऑटोमेटिकली। भाई पता नहीं क्यों आ रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है। मैंने गियर चेंज नहीं किया था भाई, लेकिन ऑटोमेटिकली गाड़ी का गियर सेकंड से फर्स्ट पे आ गया। तो भाई इसका मेरे ख्याल से तो भाई इसके क्लच प्लेट्स में प्रॉब्लम्स है, तो वो भी हम इसको सॉर्ट आउट करेंगे। देख रहे हो भाई मैंने गियर चेंज नहीं किया भाई इसका बिल्कुल भी। मैंने सेकंड गियर लगाया था और दोबारा से भाई वो फर्स्ट पे आ गई। यहाँ से राइट लेते हैं और एक बार इसको हम हाईवे पे लेके चलते हैं। हाईवे के लिए मैंने मैप लगा दिया है, अभी आपको दिख रहा होगा मैप हम जहाँ जा रहे हैं। तो इसको लेके चलते हैं गाड़ी को, और फिर मैं आपको दिखाता हूँ भाई इसका परफॉर्मेंस और इसकी स्पीड टेस्ट। तब तक भाई आप कुछ जर्नी के हमारे नज़ारे चेक करो कि भाई ये सिटी भाई बहुत ब्यूटीफुल सिटी है भाई। एक्चुअली मैंने आपको बताया कि भाई हम लास्ट टाइम भी हम मैक्सिको में थे, तो अभी भी भाई फ़िलहाल हम मैक्सिको में ही है। और मैक्सिको में भाई हमें एक गाड़ी मिली थी, तो अभी हम इसको रिस्टोर करते हैं और एक बार हाईवे पे लेके चलते हैं इसको, फिर उसके बाद हम रिस्टोर करेंगे इसको। भाई वो फर्स्ट गियर में प्रॉब्लम है भाई इसके। मेरे को एक चीज़ तो इसकी पता चल गई कि भाई फर्स्ट गियर में इसके इंजन में प्रॉब्लम है, और भाई दूसरा इसका एग्जॉस्ट में भी थोड़ी सी प्रॉब्लम है। 4.3 किलोमीटर्स पे है फ़िलहाल के लिए हमारी डेस्टिनेशन, जो हाईवे है। भाई नज़ारे देख रहे हो कैसे है, कितने ज़बरदस्त है भाई। यहाँ पे साइड में खेत कैसे बनाए हैं भाई लोगों ने। सामने का व्यू देखो भाई। फ़िलहाल हमारी गाड़ी थर्ड गियर पे है, और भाई ये 160 प्लस क्रॉस कर चुकी है। प्यार से भाई, प्यार से। हैंडलिंग में थोड़ा सा इशू है भाई इसका, अच्छे से कंट्रोल नहीं हो पा रही है, तो इसको मैं धीरे ही लेके चलता हूँ। उसके बाद हम हाईवे पे भाई इसको प्रॉपर हम कर सकते हैं टेस्ट। हाईवे पे ही भाई हम इसको भगा सकते हैं। तो हमें राउंड अबाउट से ऊपर जाना है, सामने हमारे वो हाईवे है ना, तो हमें उसके राउंड अबाउट के ऊपर जाना है, और वहाँ से हम भाई प्रॉपर हाईवे पे चले जाएंगे। भाई मेरे को लग रहा है कि बारिश आ जाएगी भाई अभी फ़िलहाल थोड़ी देर बाद, क्योंकि मौसम वैसा हो रखा है। भाई हम फाइनली हाईवे पे पहुंच गए हैं। मैं पहले आपको ना दोबारा से इसकी बाहर से कंडीशन दिखाता हूँ। ये देखो भाई,
पूरा ख़राब हुआ पड़ा भाई, कबाड़ा हुआ पड़ा है भाई गाड़ी का। सामने से भी किसी ने ठोकी हुई है गाड़ी, और भाई पीछे से स्पॉइलर भी इसका उड़ गया है भाई, पता नहीं कहाँ गया है। चलो एक बार हम इसको फुल थ्रोटल देते हैं। पहले भाई मैं एक बार फिर से भाई ना आपको, जिस बंदे ने अगर ईयरफोन लगाई हुई है तो भाई ईयरफोन्स प्लीज़ हटा दो, क्योंकि भाई मैं इस गाड़ी को करने वाला हूँ रेव। तो भाई भाई देख रहे हो आवाज़? लेकिन अभी तो भाई ये स्टॉक में है, अभी हम अगर इसको अपग्रेड कर देंगे तो फिर मैं आपको दिखाता हूँ भाई इसकी आवाज़ दोबारा से। तो अभी स्टार्ट करते, लॉन्च करते हैं भाई इस गाड़ी को। 1 2 3। भाई जा बिल्कुल ठीक रही है, प्रॉपर अच्छे से जा रही है भाई, स्पीड अप कर रही है। भाई गाड़ी फिलहाल के टाइम पे 7th गियर पे है, और भाई अभी एग्जैक्टली भाई 334, सॉरी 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 मैंने अपने हाथ हटा लिए थे भाई स्टीयरिंग से, इस वजह से कंट्रोलर से मतलब हाथ हटा लिए थे, तो भाई तो इस वजह से भाई वो आउट ऑफ कंट्रोल हो गई। कोई नहीं, हम एक बार दोबारा से इसको यू टर्न लेते हैं और दोबारा चलते हैं। ट्रैक्शन है भाई, पूरा ट्रैक्शन कंट्रोल मैंने ऑफ किए हुए फिलहाल के लिए। हाँ भाई बारिश आ जाएगी, जहाँ तक मेरे को लग रहा है भाई, जहाँ तक मौसम हो रखा है शायद कहीं कहीं पे बारिश आ भी रही है। वो सामने देख रहे हो आप लेफ्ट राइट हैंड पे, बारिश वहाँ पे मेरे हिसाब से आ रही है। कोई नहीं, हम अपनी ड्राइविंग पे फोकस करते हैं, क्योंकि भाई लास्ट टाइम की तरह हम ना बिड़ा दे इसको। तो भाई हाँ, जैसे मैं बता रहा था आपको कि फ़िलहाल 7th गियर पे भाई ये 340 तक रीच कर गई है। 340 चली गई है अभी, तो मोस्ट प्रोबेबली भाई ये 350 तक चली जाएगी इजीली। तो अभी हम इसको चलते हैं भाई लेके वर्कशॉप पे होराइज़न, और उसके बाद हम इसको भाई अपग्रेड करते हैं। पहले सबसे पहले इसका हम पेंट जॉब करेंगे, उसके बाद फिर हम इसकी इंजन पे काम करेंगे। तो अभी मैं आपको लेके चलता हूँ, डायरेक्ट मिलते हैं हम भाई वर्कशॉप पे। और भाई राइट हैंड पे हमारे है हमारी वर्कशॉप। Turn right. You have arrived at your destination. यहाँ से अंदर, तो अभी यहाँ अंदर लेके चलते हैं भाई गाड़ी को। तो भाई सबसे पहले हमारा मेन जो टास्क है वो है भाई गाड़ी का कलर चेंज करना, क्योंकि अभी प्रॉपर गाड़ी का बॉडी डैमेज हो रखा है। तो भाई सबसे पहले हम बॉडी डैमेज रिकवर करते हैं गाड़ी का भाई। पेंट के लिए भाई मैंने गाड़ी को अंदर ले लिया है, अभी इसको पेंट करते हैं, उसके बाद मैं आपको इसकी फाइनल लुक दिखाता हूँ भाई। एक्चुअली भाई मैं इस गाड़ी पे करने वाला हूँ रेड कलर, क्योंकि भाई रेड कलर इस गाड़ी पे बहुत अच्छा दिखता है, तो इस गाड़ी पे हम रेड कलर करने वाले हैं। उसके बाद मैं आपको इसकी फाइनल लुक दिखाता हूँ रेड कलर के साथ। और भाई साथ में जो इसके एलॉयज़ है, एलॉयज़ पे हम ब्लैक कलर रखेंगे, जो कि स्टॉक लैम्बोर्गिनी में आता है। तो क्योंकि आपको पता है कि भाई एलॉयज़ पे भी इसके रस्ट लगा हुआ है, तो उस पर भी हम भाई प्रॉपर एक ब्लैक कलर रखने वाले हैं, ब्लैक पियानो। तो उसके बाद मैं इसकी आपको फाइनल लुक दिखाता हूँ भाई। रेड भाई ये देखो कितनी कितनी प्यारी लग रही है भाई रेड कलर में। तो यही रखते हैं, तो हम इसको ट्यून करेंगे, तो उस टाइम पे भाई हम इसका ना एक अलग से स्पॉइलर ऐड कर लेंगे, अगर कोई अच्छा स्पॉइलर मिलेगा तो। लेकिन फ़िलहाल के लिए तो भाई ये भी अच्छा लग रहा है। और भाई फाइनल लुक गाड़ी की कुछ ऐसी है भाई, ये देखो। और भाई जो बंदा वीडियो देख रहा है भाई, प्लीज़ एक बार कमेंट करके मेरे को बताना कि भाई आपको इस गाड़ी की लुक कैसी लगी। और ये देखो भाई,
प्रॉपर भाई कितनी ज़बरदस्त लग रही है ना। और भाई अभी हम इसको जब रोड पे लेके जाएंगे तो भाई कैसी खतरनाक लगेगी भाई ये। चलो कोई दिक्कत नहीं, हम इसको लेके चलते हैं भाई अपने मैकेनिक के पास, वो इसका भाई ट्यून करेगा, उसको अपग्रेड करेगा। तो भाई लास्ट टाइम की तरह हम सिंगल सिंगल पीस इसके ग्रेड नहीं करेंगे, हम डेफिनेटली इसको भाई ऑटो अपग्रेड करेंगे। तो भाई वो फ़िलहाल मेरे को सारी चीज़ें बता देंगे कि भाई हम इसको कहाँ से कहाँ तक जा सकती है। फ़िलहाल जो भाई इसकी रैंकिंग है वो S1 है, जो इसकी जो असली रैंकिंग 900 के आसपास इसका स्कोर है। तो भाई उसके बाद ये सेकंड क्लास पे आ जाएगी, जो कि सुपर एक्सट्रीम कार हो जाएगी भाई, तो उसकी रैंकिंग चली जाएगी 998। तो भाई एक बार देखते हैं कि इसके हमें कितनी कॉस्टिंग आती है। टोटल सारे अपग्रेड्स लगाने के बाद भाई गाड़ी का जो वेट था वो लास्ट टाइम कितना था भाई, 1636 केजी था। और अभी गाड़ी का वेट रिड्यूस करके भाई 1371 केजी के आसपास आ गया, मतलब 1371 केजीज। और जो पहले जो हॉर्स पावर गाड़ी की थी भाई 759 हॉर्स पावर थी, और अभी जो है भाई आफ्टर अपग्रेड्स द हॉर्स पावर इज़ 904। लास्ट टाइम भाई जो जी फोर्स इसके पास लग रहा था वो था भाई 2.1, और जो अब जी फोर्स भाई हमें लगेगा वो 2.3। तो भाई फ़िलहाल के लिए मेरे को ये बेनिफिशियल डील लग रही है, तो भाई इसको हम कर देते हैं यस। और भाई जो कॉस्टिंग हमारे पास आई है 59,650 रुपीज़। तो भाई यस, आई एम टोटली कंफर्टेबल। तो भाई इसके साथ हम चलते हैं। तो फाइनली भाई हमारी गाड़ी टोटली अपग्रेड हो गई है, लेकिन हाँ एक पार्ट मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था कि हम इसका स्पॉइलर ऐड करेंगे, तो भाई वो मेरे को कस्टम अपग्रेड्स में मिलेगा। हाँ स्पॉइलर भाई, स्पॉइलर फ़िलहाल हाँ ये अच्छा लग रहा है भाई, उससे बेटर लग रहा है भाई ये। तो मैं सोच रहा हूँ कि भाई ये स्पॉइलर इस पे अपग्रेड कर देते हैं, और भाई ऊपर से भाई ये एडजस्टेबल है भाई, तो वो भी बेनिफिशियल चीज़ है, तो इसके साथ हम जाएंगे। और ये हमने कर दिया। और भाई सामने भाई बम्पर स्कर्टिंग्स ऐड कर दिए भाई इसने, लेकिन हमें वो चाहिए नहीं, क्योंकि वो लो राइडिंग हो जाएगी पूरी, और अगर ज़मीन पे टच होगी तो भाई वो उसका फ़ायदा नहीं है कोई भी। लेकिन भाई मैंने एक डिफरेंस देखा है, ये हमारी परफॉर्मेंस को ओवरऑल थोड़ा सा और इंक्रीज़ कर देगी। फ़िलहाल जो हमारी परफॉर्मेंस गाड़ी दे रही है वो दे रही है 947। और जो अभी अगर हम इसके पास अपग्रेड्स लगाते हैं स्पॉइल स्कर्टिंग्स वाले और फ्रंट बम्पर और बैक बम्पर वाले, तो उसको चेंज करने के बाद जो हमारी परफॉर्मेंस हो गई भाई 967 हो जाएगी। तो ऑफ कोर्स हमें गाड़ी को फुल्ली ट्यून करना है, तो भाई मैं इसके साथ ही जाने वाला हूँ। तो यस हम इसको परचेज़ करते हैं। और फिलहाल जो हमारा एक्स्ट्रा ऑल ओवर जो बजट जो ऑल ओवर एक्सपेंस हुआ है इस गाड़ी पे, वो हुआ है 10,000 रुपीज़। जो पहले हुआ था वो हुआ था नियरली 60,000 रुपये के आसपास। तो 70,000 रुपये में भाई पूरी गाड़ी ट्यून हो गई है। और चलते हैं भाई। तो यस भाई हमने उसको इंस्टॉल करवा दिया है भाई। तो अभी बारी है भाई इस गाड़ी को ट्रैक पे लेके जाने की भाई, और भाई उसके लिए मैं एक्साइटेड हूँ भाई, सुपर एक्साइटेड हूँ भाई। तो लेके चलते हैं। और फिलहाल आप देख रहे हो भाई मौसम भी चेंज हो गया, शाम हो चुकी है भाई फ़िलहाल करते करते। मेरे को लगता है कि भाई हमें फ़िलहाल के लिए तो घर चलना चाहिए, क्योंकि भाई रात को ना गाड़ी अच्छे से दिखेगी भी नहीं। तो अभी के लिए हम चल रहे हैं घर, और हम सुबह उठ के भाई इसकी टेस्टिंग करेंगे। तो फ़िलहाल के लिए भाई हम घर चलते हैं। तो भाई घर के लिए मैंने लोकेशंस लगा दी है, और हम डायरेक्ट भाई फास्ट ट्रैवल करने वाला हूँ मैं। एक्चुअली क्या है कि क्योंकि उससे टाइम बचेगा हमारा, तो फास्ट ट्रैवल करके हम घर चलते हैं। उसके बाद फिर मैं सुबह नेक्स्ट डे भाई दिखाने वाला हूँ आपको इस गाड़ी की अल्टीमेट परफॉर्मेंस भाई। तो भाई हम नियर हमारे घर के पहुँच गए हैं, अंदर चलते हैं। Turn around when it is safe to do so. ऑलराइट भाई अभी फाइनली सुबह हो गई है, और आप शाइनिंग देखो भाई गाड़ी की कितनी ज़बरदस्त लग रही है भाई। सुबह देखो ऊपर जो क्लाउड्स है उनकी भी भाई रिफ्लेक्शन गाड़ी के पेंट पे पड़ रही है भाई, तो आप सोच सकते हो कि भाई कितना ज़बरदस्त पेंट हुआ है भाई इस गाड़ी पे। और जो लुक ऑल ओवर आ रही है भाई, फुल्ली एक
कंप्लीट बीस्ट लग रहा है भाई ये। तो अभी भाई हम इसको लेके चलते हैं फाइनली ट्रैक पे, और इसकी भाई टॉप स्पीड दोबारा से चेक करते हैं। लास्ट टाइम भाई जहाँ तक मेरे को याद है भाई 345 तक भाई इसने किया था, और अभी हम इसको लेके चलने वाले हैं भाई इसकी टॉप स्पीड पे, जो कि आफ्टर अपग्रेड्स होने वाली है भाई। वो उस टाइम पे स्टॉक के साथ ही, स्टॉक इंजन के साथ ही, अभी जो होने वाली है भाई वो होने वाली है पूरा प्रॉपर अपग्रेड्स के बाद भाई। तो फाइनली मैं इसको लेके जा रहा हूँ भाई ट्रैक पे, और ट्रैक पे मिलते हैं भाई आप लोगों को। तो भाई निकलते हैं अभी घर से और आपको मिलते हैं ट्रैक पे। तब तक भाई बीच में जो हमारे व्यू आने वाला है भाई वो आप इंजॉय करो। गाड़ी को हम परफॉर्म तो यहाँ पे भी कर सकते हैं, लेकिन ट्रैक पे भाई इसकी टॉप स्पीड चेक होगी। यहाँ पे तो भाई प्रॉपर इसका यूटिलाइज़ नहीं कर पाएंगे हम इंजन को, और थोड़ा सा भाई ये अंडर कंस्ट्रक्शन ही है रोड अभी। धीरे धीरे भाई इसका काम चल रहा है। सामने वाला रोड बन गया है, लेकिन ये अभी बनना बाकी है भाई, तो इसको लेके चलते हैं प्यार से। भाई ज़्यादा मैं भगा नहीं रहा हूँ कि भाई इस गाड़ी को मैं यहाँ चला नहीं सकता हूँ अच्छे से, क्योंकि इसकी जो भाई स्कर्टिंग्स है वो सारी टूट जाएगी, और ऊपर से भाई जो स्क्रैच आने वाले हैं भाई ज़बरदस्त गाड़ी पे, वो बिल्कुल भी नहीं चाहता हूँ भाई। अभी अभी नया नया पेंट हुआ भाई इस गाड़ी पे, तो अभी इसको लेके चलते हैं रोड पे। सामने देख रहे हो भाई व्यू कितना खतरनाक दिख रहा है, ये देखो। इसीलिए भाई मैं यहाँ से थोड़ा सा लाते टाइम बड़ा स्लो चलता हूँ। अभी से पहले भाई गाड़ी गंदी हो गई है। हमारी 3.6 किलोमीटर पे डेस्टिनेशन है भाई, जो कि हाईवे है। तो अभी हम चलते हैं भाई गाड़ी को लेके अपने। और भाई कितनी सही लग रही है भाई ये गाड़ी, कैसे कबाड़ा हुआ पड़ा था भाई इसका, और अभी भाई कितना ज़बरदस्त हमने पेंट करके भाई इसको मस्त बना दिया भाई। देख रहे हो अभी। भाई साहब In 400 meters, turn right. Turn right. यहाँ से राइट भाई। भाई कितना ज़बरदस्त लग रही है ना। होपफुली भाई सब लोग, एक ड्रीम कार होती है, सुपर सुपर ड्रीम कार होती है मतलब। तो भाई लैम्बोर्गिनी तो भाई सबकी ड्रीम कार होगी भाई। हर एक बच्चा जो भाई ड्रीम कार के सपने लेता भाई, तो लैम्बोर्गिनी तो भाई हर एक बंदे की ड्रीम कार होती है, बच्चे बच्चे की नहीं भाई, हर एक बंदे की भाई। मेरी भी है। In 400 meters, भाई हम हाईवे पे तो पहुंच गए हैं। एक बार मैं यहाँ से यू टर्न लेता हूँ, और यू टर्न लेके भाई इसका स्टार्ट करते हैं हम लॉन्च, और देखते हैं भाई ये फर्स्ट गियर में 0 to 100 कितने पे जाती है भाई। 1 नहीं, दोबारा से नियरली 3 सेकंड्स में गई है भाई। सेकंड गियर में भाई ये मैक्सिमम 158 तक गई थी। थर्ड गियर में भाई 213-14 के आसपास है, और फोर्थ गियर में भाई देखते हैं। भाई फोर्थ गियर हमने स्किप कर दिया शायद। भाई फिलहाल तक गाड़ी अभी हमारी आफ्टर अपग्रेड्स भाई 347 पे, 348 ईजिली, 350 तो इसने भाई ईजिली कवर कर दिया है। और मेरे हिसाब से भाई ये 7th गियर लास्ट गियर है भाई इसका, और 352 तक भाई ये ईजिली पहुंच गई है। लेकिन भाई लास्ट स्ट्रोक के साथ भी तो भाई ये 345 तक हमारी पहुंच गई थी। तो भाई मेरे हिसाब से तो भाई इस पे जो अपग्रेड हुआ है वो बेनिफिशियल नहीं है, क्योंकि इसका अपग्रेड है भाई वो उस हिसाब की परफॉर्मेंस दे नहीं रहा है भाई हमें, जैसी एक्सपेक्टेड थी। एक दोबारा राउंड लेते हैं भाई। लेकिन भाई लुक्स भाई इसकी बहुत, भाई लुक्स इसकी क्या ही बताओ आप लोगों को, लुक्स बहुत खतरनाक है भाई इस गाड़ी की। दोबारा से एक ट्राई देते हैं भाई इस गाड़ी को। वहाँ से स्टार्ट करेंगे हम, यहाँ से स्टार्ट करते हैं भाई। तो वो सही जा रही है, कंट्रोल्स भी काफ़ी अच्छे हैं भाई साहब। सही जा रही है, सही जा रही है।
इंटीरियर में देखो भाई कैसा लग रहा है। स्टेयरिंग कैसे भाई इसका वाइब्रेट कर रहा है भाई, स्टेबल करने की पूरी कोशिश कर रही है भाई अपने आप को, और भाई बहुत अच्छे से स्टेबल भी कर रही है। सिर्फ भाई इसकी जो परफॉर्मेंस है, जो हमने एक्सपेक्ट किया था कि भाई ऐसी होनी चाहिए, वैसी नहीं है भाई। क्योंकि स्पीड मेरे को लगता था कि भाई नियरली 400 तो भाई टच कर देगी भाई ये आफ्टर अपग्रेड्स के, लेकिन भाई अभी तक इसने 354 के आसपास भाई लास्ट इसकी टॉप स्पीड रही है जो हमने इस पर अपग्रेड्स किया है। होपफुली क्या है कि हम इस पर अगर और ज़्यादा अपग्रेड करेंगे, कस्टम अगर अपग्रेड्स अप्लाई करेंगे इस पर, तो भाई इसकी परफॉर्मेंस और ज़्यादा बढ़ सकती है। तो भाई मेरे हिसाब से तो भाई इसकी लास्ट यही स्पीड है। तो फाइनली भाई इस गाड़ी का भी हमने रिस्टोरेशन कंप्लीट कर दिया है, और एक बार इसको मैं साइड पे लेके चलता हूँ और दोबारा से भाई इसकी लुक्स मैं आपको दिखाता हूँ भाई, कितनी ज़बरदस्त दिखती है भाई ये गाड़ी। ये देखो भाई कितनी खतरनाक लुक्स है भाई इस गाड़ी की यार। भाई रोड के भाई ग्राउंड क्लियरेंस भी इसकी बहुत कम है। और अगर भाई वीडियो अच्छी लगी हो तो भाई वीडियो को लाइक करना, और अगर यहाँ तक वीडियो देखी है भाई तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना। और हाँ, मैंने आपको कमेंट्स के लिए बोला था, तो भाई मेरे को बताना कि भाई इस गाड़ी पे हम और क्या अपग्रेड कर सकते हैं, और क्या भाई इस गाड़ी पे हम कोई और कलर करेंगे तो भाई वो कलर कैसा लगेगा। आपका जो भी कोई फेवरेट कलर है तो भाई मेरे को स्पेशली बताना है भाई, इस गाड़ी के लिए हम वो अप्लाई कर सकते हैं। तो भाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी तक तभी तक के लिए भाई आप लोगों को थैंक यू सो मच एंड बाय भाई।